Subscribe now and press the bell icon. Never. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर सैफुल्लाह, डॉक्टर ऑफ मेडिसन एंड होम्योपैथिक फिजिशियन। खांसी एक रद्द-ए-अमल है जो हवा की नालियों में खराश, इरिटेशन या म्यूकस बलगम के पैदा होने से ज़ाहिर होता है। ड्राई कफ, खुश्क खांसी में या तो बलगम पैदा नहीं होता या फिर बहुत थिक और गाढ़ा होते हैं, और चेस्टी कफ या बलगमी खांसी में हवा की नालियों में बलगम होते हैं, जिसको खारिज करने के लिए खांसी की जाती है। इसकी कॉजेज़ अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जिसमें कोल्ड, फ्लू, साइनोसाइटिस और लैरेंजाइटिस शामिल हैं, और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में ब्रोंकाइटिस और निमोनिया। इसके अलावा एलर्जिक राइनाइटिस, है फीवर, अस्थमा और पल्मोनरी डिजीज़ की वजह से खांसी जो है वो पैदा होती है। कुदरती और नेचुरल होम्योपैथिक अद्वियात मेडिसन खांसी कफ के लिए बहुत हाईली इफ़ेक्टिव हैं। उनमें सबसे पहली मेडिसन जो है वो है एकोनाइट। खुश्क सर्द हवाओं से पैदा होने वाली खांसी, गले में खराश और आँखों से पानी बहता है, बेचैनी होती है, तो उसके लिए एकोनाइट इस्तेमाल की जाती है। ये 30 पोटेंसी में बड़ों के लिए इसके 4 ड्राप और बच्चों के लिए 2 ड्राप दिन में 3 मरतबा। खुश्क खांसी, छाती में दर्द और मुंह के अंदर खुश्की, सर में दर्द होता है, तो उसके लिए ब्रायोनिया, ये 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है, और इसके 4 ड्राप बड़ों के लिए और 2 ड्राप बच्चों के लिए दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल किए जाते हैं। और चेस्टी कफ, जिसके अंदर म्यूकस और बलगम बहुत ज़्यादा होते हैं, छाती के अंदर उसकी खड़खड़ाहट होती है, लेकिन बलगम जो है वो खारिज नहीं होती, ज़नूदगी की हालत होती है, नमोनिया की कैफियत हो जाती है, और सांस के अंदर दिक्कत होती है, पसीना जो है वो मरीज पेशेंट को बहुत ज़्यादा आता है, तो ऐसी कंडीशन के लिए एंटीमोनियम टॉर्क यूज़ की जाती है, ये 30 पोटेंसी में, और इसके 4 ड्राप बड़ों के लिए और 2 ड्राप बच्चों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके अलावा बच्चों की जो ड्राई कफ होती है, खुश्क खांसी जो होती है, जो रात को बहुत ज़्यादा होती है, तो उसके लिए कैमोमिला, ये 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है, 2 ड्राप रात को यूज़ किए जाते हैं। और हुपिंग कफ, काली खांसी, जिसकी शिद्दत रात को बहुत ज़्यादा हो जाती है और खुश्क खांसी होती है, और जिसके आखिर में कै और मतली वोमिटिंग की शिकायत हो जाती है, तो उसके लिए ड्रोसेरा, ये 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है, और इसकी 1 डोज 3 दिन तक रोज़ाना यूज़ की जाती है। 4 ड्राप बच्चों के लिए, 2 ड्राप। और खांसी के साथ जो होता है, सांस की तंगी होती है, और सांस के अंदर ऐसी आवाज़ें आती हैं जैसे आरा चल रहा होता है, ड्राई कफ होती है, जिसको बार्किंग कफ भी बोलते हैं, तो उसके लिए स्पॉन्जिया, ये 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है। इसके 4 ड्राप बड़ों के लिए और 2 ड्राप बच्चों के लिए दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल की जाते हैं। इसके अलावा खांसी के बारे में मज़ीद मालूमात के लिए मेरे चैनल हैप्पी लाइफ विद डॉक्टर सैफ को विज़िट करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।